खर्राटों के लिए आपने क्या करना है कि 1.5 गिलास पानी लेना है, उसमें आधा प्याज मैश करके डाल देना है। इसको बॉईल कर लेना है। जब ये आधा रह जाए इसको छान कर इसमें आपको 1 चम्मच शहद मिला के रोज़ रात को सोने से पहले लेना है। इसको कम से कम आपको 45 दिन लेना है। जिनको डायबिटीज़ है वो इस उपाय को नहीं करेंगे। उसके अलावा अपनी दोनों नाक में 2-2 बूंद आपको गाय का घी डालना है। और तीसरा उपाय आपने क्या करना है, जो मैं आपको ये क्रिया बता रहा हूँ, इसको निरंतर करना है। इसको 2 से 3 मिनट रोज करना है।